ये कहानी है एल्वीना की। एक ऐसी लड़की जो एक बेरंग बस्ती की खामोश गलियों में पली बड़ी थी। एल्वीना बहुत उदास रहती थी। एक दूर दराज पहाड़ी पर बैठकर वो अकेली रोती थी। एल्वीना ने अपनी जिंदगी में पहली बार एक मौजिज़ा देखा। इसने अपनी जिंदगी में पहली बार धनक, रेनबो को देखा था। वो जादुई रंग जो इसके लिए किसी ख्वाब से कम नहीं थे। एल्वीना ने धनक को हाथ लगाकर सोचा, क्या यही वो रंग है जिनके बारे में दादी मुझे कहानियां सुनाया करती थी। वो बहुत खुश हुई। उसकी आंखों में एक अलग ही सात रंगी चमक थी। एक ऐसा ही गांव था जहां न कोई हंसता था, न कोई बोलता था। वहां सब कुछ बेरंग था। इस गांव का नाम भी बेरंग था क्योंकि वहां बड़े छोटे सब लोग एक दूसरे से अनजान रहते थे। हर कोई उदास रहता था। गांव के बहुत सारे देहाती बगैर बात किए खामोशी से काम कर रहे हैं। किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं है। हर कोई अपनी जिंदगी से नाखुश है। जिंदा तो है मगर जी नहीं रहे। एक बूढ़ा आदमी थके हुए हाथों से बेरंग टोकरियां बन रहा है। खामोशी ऐसी के जैसे सांसें भी बोझ बन गई और औरतें बेजान आंखों से खाली पिन को तक रही है। कई दिन गुजर गए, आंधी और तूफान भी आए, मगर इस गांव में कोई बदलाव न आया। न आसमान पर रंग आए और न ही लोगों के दिलों में कोई उम्मीद। बेरंग की दुनिया, बेरंग है ये रास्ते, ना कोई अपना यहाँ ना कोई वास्ते। खामोश खड़ी हैं दीवारें पुरानी, हर मोड़ पे लिखी है एक अधूरी कहानी। बेरंग की दुनिया, बेरंग है ये रास्ते। दरहकीकत ये वही कहानी थी जो आपने शुरुआत में देखी थी। लड़की अकेली बैठी है। काश मैं एक बार फिर उन रंगों को देख पाती जिनकी कहानियां मेरी दादी सुनाती थी। आसमान से बूंदें गिरने लगे और पूरा गांव बारिश की लपेट में आ गया। सब लोग बारिश से बचने के लिए अपनी अपनी छतरियां लेकर दूर भागने लगे। एल्वीना ने अपनी उदास नजरें ऊपर उठाईं और गहरे बादलों से भरे इस आसमान को देखने लगी। एल्वीना ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और पानी की एक बूंद को छुआ। ये कैसा सन्नाटा है चारों ओर, दिल में बस एक अनजाना सा शोर। आसमां से आशिकों की बारिश हो रही, जैसे ये जमीन भी संग रो रही। भीगी सी इन गलियों में तन्हा खड़ी, हाथों में बस है ये बूंदे पड़ी। उसने एक अलग और अनोखी चमक के साथ आसमान की तरफ देखा और फिर अचानक जैसे कोई मौजिज़ा हो गया। गहरे बादलों के बीच से रंग फूटने लगे और देखते ही देखते एक खूबसूरत धनक पूरे आसमान पर फैल गई। एल्वीना की खुशी का कोई ठिकाना न रहा। वो इतनी खुश हुई कि फौरन ही उन रंगों को छूने के लिए धनक की तरफ भागने लगी। एल्वीना जैसे जैसे धनक के करीब आ रही थी, इसकी खुशी बढ़ती ही जा रही थी। वो सफर जैसे रंग इसे किसी अनजानी दुनिया की तरफ ले जा रहे थे। एल्वीना खुशी से भागते भागते उन रंगों के करीब पहुंचने ही वाली थी कि अचानक उन रंगों ने इसे अपने अंदर समेट लिया। अचानक एल्वीना खुद को एक रंगीन दुनिया के सामने खड़ा पाती है। जैसे ही एल्वीना ने कदम आगे बढ़ाया, वो धनक के रंगों के एक खूबसूरत गोल दायरे में समाती चली गई। वो रंगों का एक ऐसा गुलदस्ता था जिसके जादू में खोकर वो एक नई दुनिया की मुसाफिर बन गई। ये सब देखकर हैरान रह गई। वहां तरह तरह के लोग मौजूद थे। तभी एक आदमी उसकी तरफ बढ़ा और नरमी से कहा, तुम घबराओ नहीं, हम जानते हैं कि तुम कहां से आई हो। हमारी रंगीन जिंदगी में तुम्हारा इस्तकबाल है। एल्वीना ने खुशी से कहा, मुझे भी आप लोगों से मिलकर बहुत अच्छा लगा। मैंने आज तक इतना जादुई कुछ नहीं देखा। आज हर कोई कितना खुश है। इस खूबसूरत और रंगीन जिंदगी में जैसे हर तरफ एक त्योहार का समा।
अब तुम हमारी दुनिया का हिस्सा हो। अचानक आसमान से इसके इस्तकबाल के लिए एक सुनहरी चमक उतरी। एल्वीना ने हैरानी से इस रोशनी को देखा और फिर अपने इर्द गिर्द मौजूद प्यारे लोगों की तरफ मुड़ी। सब ने इसे प्यार से गले लगा लिया और उसके दिल में वो खुशी भर गई जो इसने पहले कभी महसूस नहीं। एल्वीना को अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि सच में ऐसी कोई रंगीन दुनिया होती है, बिल्कुल वैसी ही जैसी उसकी दादी कहानियों में सुनाया करती थी। तभी सब लोग पीछे से इसके पास आ गए। सामने सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। वाह, यहाँ तो सब कितना प्यार करने वाले हैं। क्या दुनिया इतनी खूबसूरत भी हो सकती है? मैं ये रंग अपने गांव वापस लेकर जाऊंगी ताकि सब खुश हो सके। वो लोग एल्वीना का हाथ पकड़कर इसे ऊंची पहाड़ियों, चमकते हुए दरख्तों और उड़ते हुए मोहल्लों की तरफ ले जाते हैं। एल्वीना ये सब देखकर इतनी खुश होती है कि इसके दिल से एक गाना फूट पड़ता है। ये कैसा जादू है, ये कैसी हवा है, हर दर्द की जैसे मिली अब दवा है। मेरे ख्वाबों की रंगत मिली है मुझे, यही मेरी दुनिया, यही मेरा मंजिल है। ये कैसा जादू है, ये कैसी हवा है, हर दर्द की जैसे मिली अब दवा है। मेरे ख्वाबों की रंगत मिली है मुझे, यही मेरी दुनिया, यही मेरा मंजिल है। चश्मों का साफ पानी बह रहा था और हर तरफ रंग बिरंगी तितलियां घूम रही थी। यहाँ तो दुनिया ही बिल्कुल अलग थी। एल्वीना ने मुस्कुराकर सोचा, काश यही मेरी असल दुनिया हो। इसी दौरान इसे जंगल में एक बुजुर्ग आदमी मिलता है जो इसे कहता है, तुम भी अपने गांव को रोशन कर सकती हो। वो इसे एक जादुई प्याला देता है जिससे रोशनी निकलती है। वो रोशनी का प्याला लेकर सबके पास जाती है और इसे ऊपर की तरफ उछालती है, जबकि इसकी आंखों में एक अलग ही चमक होती है। वो कहती है, सुनो सब, मुझे अब सबके साथ रहकर बहुत अच्छा लगा। आपकी दुनिया ने मेरी दुनिया में एक नया रंग भर दिया है। फिर सब लोग इससे मिलते हैं। सब लोग बहुत खुश होते हैं और इसे खुदा हाफिज कहते हैं और सबकी आंखों में खुशी की एक लहर होती है। वो उन सबको खुदा हाफिज कहकर कौस कज़ा रेनबो के दरवाजे के सामने जा खड़ी होती है, जहां से एक तेज रोशनी निकल रही होती है। वो रंगीन प्याला अपने हाथों से पकड़ाती है। सामने एक बहुत बड़ा और चमकदार रेनबो बना हुआ था। वो इतनी खुश हुई कि भागकर सीधी इस रेनबो के अंदर चली गई। वहां हर तरफ जादुई रोशनी फैली हुई थी और एल्वीना काफी देर तक उन खूबसूरत और चमकते हुए रंगों के दरमियान घूमती रही। एल्वीना उन रंगों से निकलकर आहिस्ता आहिस्ता बाहर आई और जैसे ही इसने पहला कदम रखा, इसे एहसास हुआ कि वो अपनी असल दुनिया में पहुंच। गांव के सब लोग इकट्ठे हो गए। तब एल्वीना ने बुलंद आवाज में कहा, अब हमें उदासी में जीने की कोई जरूरत नहीं है। ये रंगीन दुनिया अब हमारी है और खुशियां हमारा मुकद्दर। एल्वीना ने इस जादुई गेंद को छुआ तो इससे एक तेज रोशनी निकली जिसने पूरे गांव को रंगों से भर दिया और मुरझाए हुए खेत दोबारा हरे भरे हो गए। उनकी ये नई दुनिया इस पुरानी जगह से भी ज्यादा रंगीन हो गई थी जहां से वो आई थी। बादल बेहद खूबसूरत हो गए, तितलियां हर सौ उड़ने लगे और चारों तरफ फूल खिल उठे। नदियों से शफाफ चश्मे ऐसे बहने लगे जैसे ये जमीन पर जन्नत का कोई टुकड़ा हो। रंगों की ये बारिश आई, दिल में जैसे रोशनी छाई, अपना सा हर चेहरा लागे, जैसे सदियों के बंधन जागे। ये अपनों का मिलन है, खुशियों से भरा हर क्षण है। एक लड़की थी भोली सी, आंखों में ख्वाब लिए, बैठी थी तन्हाई में,
हर पल एक आस लिए। देखो ये रंगीन दुनिया, देखो ये नया जहां, खुशियां है हर कोने में और नीला है आसमान। ना कोई गम है यहाँ, ना कोई है परेशान, साथ है सब अपने, हर चेहरे पर है मुस्कान।